क्या आप जानते हैं ऐसे लोग होते हैं जिन्हें दर्द नहीं होता? क्या आप जानते हैं कि ये लोग चोट और संक्रमण के लिए कितने वल्नरेबल हैं? ईश्वर न करे कि दुर्घटना में उनका कोई अंग कट जाए तो उन्हें तब तक पता नहीं चलेगा जब तक कि बहुत देर न हो चुकी हो। तो हम भाग्यशाली हैं कि हमें दर्द महसूस होता है, दर्द महसूस कर सकते हैं। जहाँ तक कि आधुनिक विज्ञान परिभाषित करने में सक्षम है तो दर्द स्किन में फ्री नर्व्स के एंड में होने वाली इंजरी के कारण होता है, लेकिन एक कमजोर उत्तेजना दर्द पैदा नहीं करेगी। हमें इसे दर्द के रूप में महसूस करने के लिए बहुत अधिक ऊर्जा शामिल करनी होगी। एक छोटी सी पिन की चुभन उतनी चोट नहीं पहुंचाएगी जितनी कि एक घाव। हमारे शरीर में सभी अंग दर्द के प्रति समान रूप से संवेदनशील नहीं होते हैं। शरीर में लाखों दर्द के स्पॉट होते हैं जो कि असमान रूप से वितरित होते हैं। कुछ स्पॉट दूसरों की तुलना में अधिक संवेदनशील होते हैं। अपने शरीर पर कहीं भी छोटा सा अक्षर का ओ बनाएं और उस छोटे अक्षर ओ में निहित स्थान पर विचार करें। हमारी त्वचा पर ऐसे हर क्षेत्र में कम से कम एक दर्द का स्थान होता ही है। पॉल वॉल्टर असाधारण ऊंचाई कैसे प्राप्त करता है? सीधे शब्दों में कहें तो पॉल वॉल्टर खुद को आश्चर्यजनक ऊंचाइयों तक पहुंचाने के लिए पोल की लंबाई का उपयोग करता है। अब आइए देखें कि इस क्रिया में कौन कौन से घटक काम करते हैं। पहले तो रनअप। यहाँ एथलीट गतिज ऊर्जा और क्षैतिज गति बनाता है। जैसे ही एथलीट पोल को जमीन में गाड़ता है, उसकी क्षैतिज गति ध्रुव को एक चाप के साथ स्विंग कराती है, जो कि उसकी क्षैतिज गति के हिस्से को ऊर्ध्वाधर गति में परिवर्तित करती है। इसके अतिरिक्त पोल की लोच के कारण यह एथलीट वजन के साथ पीछे की ओर झुक जाता है और सीधा होने पर उसे बार के पार गुलेल की तरफ फेंक देता है। बेशक पोल वॉल्टर की कौशल अंतिम परिणाम निर्भर करता है कि हाँ पोल वॉल्टर कितना जीत रहा है या फिर हार रहा है, ये तो उसका कौशल ही निर्धारित करता है। हम छींक बिना कि श्लेष्मा झिल्ली के तंत्रिका के अंत में जलन होती है तो हम छींकते हैं। यह कई कारण से हो सकता है। जब आप धूल या पराग में सांस लेते हो, या जब आपको सर्दी हो या एलर्जी हो, या जब भी आप तेज रोशनी की ऑप्टिक्स तंत्रिका तंत्र से उत्तेजित होता है। छींकना शरीर की एक प्रतिवर्त है जो कि जलन से छुटकारा पाने के लिए नाक के माध्यम से हवा को बाहर निकाल देता है।